हेलो वीवर्स, एलएस डिलीशियस चैनल में आप सबको वेलकम। आज हम बना रहे हैं अचार गोश्त, जो कि इंतहाई मज़े का है और खाने में बहुत ही लजीज है। ये हमारे पास तकरीबन 1 किलो चिकन है। हमने 5 से 6 प्याज लिए हैं, जिसको हमने लाइट ब्राउन करना है। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि इसमें क्या क्या शामिल करना है। अब हम मसाले को ग्राइंड करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन हमारा काफ़ी हद तक फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें 2 लेमन और 3-4 हरी मिर्ची ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसमें अमेज़ा अपना ऐड करेंगे, जो हमने टमाटर, अदरक, लहसुन और दही के साथ बनाया है, जो कि बहुत ही देखने में अच्छा लग रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें हम अचार गोश्त का ख़ास मसाला ऐड कर रहे हैं, जो हमने खुद ही तैयार किया है, और इसकी रेसिपी हम इंशाल्लाह ताला आपको अपने कभी बताएंगे। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत ही अच्छी खुशबू है और ऐसी है जैसे अचार जो है वो खा रहे हैं या सूंघ रहे हैं। अचार गोश्त को हम अच्छे से भून लेंगे और इसके बाद हम थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करेंगे, ताकि हमारा जो गोश्त है वो अच्छे से गल जाए। और मिलते हैं हम थोड़ी देर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह, चिकन जो है हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है, यानी बहुत ही ज़्यादा भून चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ताकि जितनी हमने इसकी ग्रेवी बनानी है वो हमें मिल जाए। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, अचार गोश्त हमारा तैयार है और ये बनाना बहुत ही आसान है। इसे कोई भी बना सकता है। अगर किसी बात की समझ ना आए आपको, तो आप कमेंट्स बॉक्स में हमसे कोई भी सवाल कर सकते हैं। अब बस इसे थोड़ा सा और पकाएंगे दोस्तों में, जब तक चिकन तैयार हो चुका है और ये बहुत ही देखने में अल्लाह अकबर बड़ा अच्छा लग रहा है। आप देखेंगे खा के कि बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अचार गोश्त सुभान अल्लाह बहुत ही अच्छा तैयार हो गया है और इसने तकरीबन अपना ऑयल भी छोड़ दिया है। अब हम इसे डिश आउट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा चिकन जो है तकरीबन तैयार हो गया है।